हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो आज मैं आप लोगों को लिए लेके आया हूँ प्रेस्टीज का 0.6 लीटर इलेक्ट्रिक हॉट केटल। तो चलिए दोस्तों, इसका अनबॉक्स कर लेते हैं और देख लेते हैं ये केटल का क्वालिटी कैसा है और ये काम कैसे करता है। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैंने इसको पहले ही ये जो बॉक्स आया था इससे अनबॉक्स कर लिया है, तो इसको हटा देते हैं। चलिए इसका देख लेते हैं क्या क्या है इसमें। तो दोस्तों देख लीजिए, इसका प्राइस लिखा है 960, पर मैंने इसको 600 में ख़रीदा है। और ये सिर्फ 230 वोल्ट्स का है और 900 वाट्स का है। और देख लेते हैं इधर क्या है। इधर देख लीजिए दोस्तों, एक एलिगेंट हैंडल है सिंगल टच लीड लॉकिंग के लिए, और एक प्लास्टिक बॉडी विथ ट्रांसपेरेंट वाटर गॉज है। फिर है इसमें ऑटोमेटिक कट ऑफ का बटन भी दिया गया है। जब पानी बॉइल्ड हो जाएगा वाटर, तो तब ये ऑटोमेटिक कट ऑफ हो जाएगा। एक पावर इंडिकेटर है और डिटचेबल पावर बेस है, ये वाला देख ही सकते हैं। और ये 0.6 लीटर का है, छोटा है, कहीं भी ले जाने में इसका बहुत सुविधा होगा। और 1 ईयर वारंटी का साथ आता है ये। तो चलिए इसको अनबॉक्स कर लेते हैं, देख लेते हैं। तो दोस्तों ये है वो केटल। छोटा सा है, बहुत ही सुंदर है, हैंडी है, देख लीजिए। और ये वो ऑटोमेटिक जो बटन है, जो जब वाटर पूरा बॉइल्ड हो जाएगा तो इसके लिए। और इधर देखिए दिया हुआ है 0.2 लीटर, ये वाटर इंडिकेटर है। और चलिए अंदर इसका क्या है देख लेते हैं। तो दोस्तों देख ही सकते हैं आप, इसका अंदर एक आयरन का हीटर है, जो जब गरम होता है तो पानी को गरम करता है। तो और इसके अंदर क्या क्या है, चलिए क्या क्या दिया गया है, चलिए देख लेते हैं। दोस्तों और कुछ भी नहीं है, ये दिया गया है जो इसका मेन पावर पॉइंट है। इधर इसको बैठाना पड़ेगा और ये इसका प्लग है। और एक ये यूज़र मैनुअल दिया गया है, इसको कैसे यूज़ करते, क्या क्या है, कौन सा क्या काम करता है, वो भी दिया गया है, देख लीजिए आप। तो चलिए इसको हटा देते। इसको मैं आप लोगों को अभी पानी को गर्म करके देख लेते, बॉयल करके देख लेते कि कितना टाइम में ये बॉयल होता है। तो चलिए। तो दोस्तों देखिए, मैंने इसमें जो पानी है वो मैंने ले लिया है। और इधर से आप देख सकते हैं कि वो वाटर का मार्क आ जा रहा है कि मैंने कितना पानी लिया है। मैंने लगभग 0.4 लीटर वाटर ले लिया है। तो चलिए इसको इलेक्ट्रिक सॉकेट में बिठा लेते हैं और देख लेते हैं कैसे हो रहा है ये बॉयल। तो फ्रेंड्स देख लीजिए, ये सॉकेट के सामने मैं आ गया हूँ और इसको ऐसे इधर बैठाना है। बिठा के इसको मैं ये जो है इसको सॉकेट में लगा दे रहा हूँ। वायर इसका ज़्यादा बड़ा नहीं है, लगभग 1-1.5 मीटर होगा। और इसको ऐसे वायर में मैंने दे दिया है। पहले ही स्विच ऑन मत कीजिए, पहले इसको मैं बिठा लेता हूँ, देख लीजिए इसको ऐसे। ये इसका नीचे मैं दिखा दे रहा हूँ, नीचे कैसा है इसका। तो चलिए ऐसे जस्ट बिठा देना होगा इसको, और कुछ भी मत करना है। देखिए दोस्तों, मैंने इसको सिर्फ ऐसे बिठा दिया है और मैं अब ये ऑन कर दे रहा हूँ स्विच।
तो दोस्तों ये ठीक से बैठा नहीं था, तो मैं अभी इसका स्विच भी ऑन कर दे रहा हूँ। जैसे ही ये मैंने इसको ऑन किया तो इधर जो इंडिकेटर है वो ऑन हो गया। देखिए ये ऑफ हो गया इंडिकेटर, और ये करने से ऑन हो जा रहा है। तो चलिए देख लेते हैं कितना टाइम इसको लगता है गर्म होने में। तो दोस्तों देखिए थोड़ा थोड़ा जो ये पानी है थोड़ा थोड़ा बॉयल हो रहा है। इधर इसका बुलबुला उठना चालू हो गया है। देखिए दोस्तों, देखिए इधर से धुआं भी निकल रहा है। और जो देखिए ऑटोमेटिक जब पानी जब बॉयल हो गया, जब उसका टेम्परेचर हॉट हो गया, तो ये स्विच आप लोग देखे ही ठक करके एक साउंड आया और ये बंद हो गया। मतलब मेरा पानी जो है बॉयल हो गया है। तो मैं इसको अभी प्लग आउट कर लेता हूँ। और दोस्तों प्लग आउट करने के बाद मैं इसको निकाल लेता हूँ इससे। और देखिए धुआं भी उठ रहा है, और मैं इसको, ये बहुत गर्म है तो इसको मैं खोल लेता हूँ। देखिए दोस्तों ये बॉयल पूरा रेडी हो गया है। तो दोस्तों नीचे इसका जो पॉइंट है वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो दोस्तों मैं देखिए इसका पीछे ये पॉइंट है, ये 3 पॉइंट। इसको दोस्तों इसमें ऐसे सिर्फ ये पॉइंट में जस्ट बिठा देना होता है। ये पॉइंट को देखिए, बस आपका रेडी है। तो मैं आप लोगों को दिखाई दिया हूँ ये कैसे गर्म होता है। वो इसका क्वालिटी दोस्तों बहुत ही अच्छा है। ये प्लास्टिक का क्वालिटी भी, और ये जो इसका गर्म होने का टाइमिंग है सब भी इसका बहुत अच्छा है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर इस वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल को, और इस वीडियो को लाइक कीजिए, और ताकि मैं और भी अच्छा आप लोगों के लिए ऐसा वीडियो ला पाऊँ। थैंक यू दोस्तों।